एक पेड़ पर चिको नाम की एक छोटी चिड़िया रहती थी। वो हमेशा अपने घोंसले में ही बैठी रहती और सोचती, मैं इतनी छोटी हूं, उड़ नहीं पाऊंगी। अगर गिर गई तो? उसकी मां कहती, डरोगी तो कभी नहीं उड़ पाओगी। हिम्मत करो, पंख फैलाओ। एक दिन तेज हवा चली और उसका घोंसला हिलने लगा। नीचे जमीन पर बिल्ली घूर रही थी। चिको डर गई, लेकिन उसने सोचा, अब या तो डरकर गिर जाऊं या उड़ जाऊं। उसने आंखें बंद की, पंख फैलाए और हवा में छलांग लगा दी। पहले थोड़ा डगमगाई, फिर उसने बैलेंस बनाया और उड़ने लगी। सारे पेड़ की चिड़ियां खुशी से चहकने लगीं। देखो, चिको उड़ रही है। चिको मुस्कुराकर बोली, डर से बड़ा मेरा हौसला निकला।